क्या तुमने कभी सोचा कि जब तुम बाहर धूप में निकलते हो तो तुम्हें छींक क्यों आने लगती है? इस सूरज का तुम्हारी छींक से क्या कनेक्शन है? तो देखो, हमारे फेस में बहुत सारी नसें होती हैं जिसे ट्राइजेमिनल नर्व बोलते हैं। तो जब भी कोई आलतू फालतू चीज हमारी नाक के अंदर घुसती है तो ये ट्राइजेमिनल नर्व ब्रेन को सिग्नल भेजती है। तो फिर ब्रेन बोलता है कि अबे भाई अब छींक, और इतनी जोर से छींक के सब कुछ बाहर आ जाए। अच्छा, तो इसी ट्राइजेमिनल नर्व के पास एक और नर्व होती है जिसे ऑप्टिक नर्व कहते हैं, और ये नर्व आंख से सिग्नल को लेकर ब्रेन को पहुंचाती है कि हमने क्या देखा। और किसी किसी में ये नर्व इतनी सेंसिटिव होती है कि जब वो आदमी ब्राइट लाइट को देखता है तो उस ऑप्टिक नर्व से कुछ सिग्नल ट्राइजेमिनल नर्व तक पहुंचते हैं, और फिर ट्राइजेमिनल नर्व ब्रेन को सिग्नल भेजती है। तो फिर से ब्रेन वही बोलता है कि अबे भाई छींक, और इतनी जोर से छींक के सब कुछ बाहर आ जाए।